दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं कि गर्ल्स कैसे ट्रैक्टर चलाती हैं और बॉयज कैसे ट्रैक्टर चलाते हैं। लेकिन उससे पहले लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हो, वरना ये शेर आपके सामने आ जाएगा। सबसे पहले आती है बॉयज की बारी। अब आती है गर्ल्स की बारी। दोस्तों अब कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको किसकी ट्रैक्टर चलाने की स्टाइल सबसे गजब लगी।